कहानी। चालाक मगरमच्छ। बहुत समय पहले की बात है। एक घने जंगल में एक विशाल नदी बहती थी। उस नदी में कई तरह के जीव रहते थे, जिनमें से एक था एक बड़ा मगरमच्छ। वह मगरमच्छ नदी के किनारे पर रहता था और सभी जानवरों को डराता था। वह बहुत ही चालाक था और अपने शिकार के लिए बहुत धैर्य रखता था। मगरमच्छ को अपनी ताकत और चालाकी पर बहुत घमंड था। एक दिन मगरमच्छ नदी के किनारे बैठा था और उबासी ले रहा था। तभी उसकी नजर एक छोटे से खरगोश पर पड़ी, जो नदी के पास पानी पीने आया था। खरगोश डरते डरते पानी पीने आया, क्योंकि वह जानता था कि नदी में मगरमच्छ है। मगरमच्छ ने अपनी चालाकी से खरगोश को फुसलाया और कहा, तुम छोटे हो, अगर मुझे तुमसे दोस्ती करनी हो तो मुझे तुम्हारे जैसा छोटा और मासूम बनना होगा। खरगोश को पहले तो मगरमच्छ की बातों पर विश्वास नहीं हुआ, लेकिन फिर वह सोचने लगा, अगर मैं इसे विश्वास दिला सका तो यह मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। उसने मगरमच्छ से दोस्ती की और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। मगरमच्छ और खरगोश अब मिलकर नदी के किनारे समय बिताने लगे। कुछ दिनों बाद मगरमच्छ ने खरगोश से कहा, तुमने मुझे दोस्ती दी, अब मैं तुम्हारे घर आना चाहता हूं। खरगोश घबराया, क्योंकि वह जानता था कि अगर मगरमच्छ उसके घर जाएगा तो वह उसे खा सकता है। फिर उसने सोचा और एक रास्ता निकाला। खरगोश ने मगरमच्छ से कहा, तुम्हें मेरे घर जाना है, लेकिन पहले तुम्हें नदी के दूसरे किनारे पर जाना होगा, क्योंकि वहां मेरे परिवार वाले रहते हैं। मगरमच्छ ने खुशी खुशी उसे अपने पीठ पर सवारी करने दिया और नदी के दूसरी तरफ चल पड़ा। रास्ते में खरगोश ने जैसे ही देखा कि अब वह थोड़ी दूर आ गया है, उसने एक ताबड़तोड़ योजना बनाई। उसने मगरमच्छ से कहा, तुम तो मेरे घर आ रहे थे, लेकिन तुम्हें यह नहीं बताया कि मेरे घर में मुझे एक दिलासा देने वाला तोहफा चाहिए। मेरे परिवार के सभी सदस्य तुम्हारी ताकत की कद्र करते हैं और मैं तुम्हारे बारे में उन्हें बताना चाहता हूं। मगरमच्छ चौंका और अपने दिमाग में यह सोचने लगा कि खरगोश कह रहा था क्या सच है, और तभी उसे एहसास हुआ कि खरगोश उसे बचाने के लिए अपना घर बताना चाहता है। कहानी का नैतिक शिक्षा। चालाकी और धैर्य से बड़ी मुश्किलें हल हो सकती हैं। घमंड और ताकत पर विश्वास करना और दूसरों को चालाकी से धोखा देना ठीक नहीं है, क्योंकि सच्चाई और दोस्ती में ताकत होती है। डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।